हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्किलबी। सो आप सभी के लिए स्किलबी एक और न्यू जॉब पोस्टिंग की अपडेट लेकर के आया है। एसी टेक्नीशियन कम ड्राइवर पद के लिए वैकेंसीज रखी गई हैं। आरिफ सादिक एयर कंडीशनर यूनिट फिक्सिंग कंपनी की तरफ से वैकेंसीज हैं। 2000 से 3000 दिरहम आपको सैलरी दी जाएगी एंड टोटल 2 पदों पर ये ओपनिंग्स रखी गई है। सो मिनिमम 10 साल का एक्सपीरियंस आपके पास में होना चाहिए एंड शारजा आपकी जॉब लोकेशन रहेगी। यूएई में आपको जॉब प्रोवाइड की जाएगी। एनी जेंडर मेल एंड फीमेल बोथ कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं एंड इंडिया, नेपाल और बांग्लादेश नेशनैलिटी वाले कैंडिडेट इस पद के लिए अप्लाई कर पाएंगे। सो बात कर लें हम जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में, तो अर्जेंट रिक्रूटमेंट रखी गई हैं एचवीएसी टेक्नीशियन पद के लिए। 7 से 10 साल का गोल्फ एक्सपीरियंस आपके पास में होना चाहिए एंड यूएई का वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास में होना जरूरी है। सो इंटरेस्टेड कैंडिडेट अगर आपका प्रोफाइल इस भर्ती से मैच करता है तो आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट एचआर बटन पे क्लिक करके इस भर्ती से संबंधित पूरी इन्फॉर्मेशन डायरेक्ट कंपनी के एचआर से ले सकते हैं एंड आप अपना इंटरव्यू फिक्स कर सकते हैं। सो अगर आपका प्रोफाइल इस भर्ती से मैच करता है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई ज़रूर करें। अच्छी खासी सैलरी एंड ऑल अदर बेनिफिट्स आपको कंपनी की तरफ से प्रोवाइड किए जाएंगे।